हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल उत्कर्ष एजुकेटर। और आज मैं आपके लिए करंट अफेयर्स की एक नई सीरीज़ लेके आया हूँ, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि देखिए मैथ्स रीजनिंग के साथ साथ आप करंट अफेयर्स की भी एक सीरीज़ स्टार्ट करें, क्योंकि हमें उसमें काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने डिफेंस एग्ज़ाम्स के लिए और नॉन डिफेंस एग्ज़ाम्स के लिए, दोनों के लिए ही ये सीरीज़ मैंने तैयार की है। और जो डिफेंस एग्ज़ाम्स के लिए जो स्पेशल सीरीज़ है वो अगले सेशन में आएगी, जो जिसमें सिर्फ मैं डिफेंस एग्ज़ाम्स में जो करंट अफेयर्स आते हैं, जिस लेवल के आते हैं, उसकी मैं आपको तैयारी कराऊंगा। तो अभी ये जो सीरीज़ है वो दोनों के लिए ही है लगभग, पर ज़्यादा फोकस डिफेंस पे रहेगा। तो इससे जो भी प्रिपरेशंस आप कर रहे हैं रेलवेज़ की, एसएससी की, और जो भी टेरिटोरियल आर्मी का जो एग्ज़ाम होने वाला है, जिसकी अभी मैं सीरीज़ चला रहा हूँ रीजनिंग मैथ्स की, जिसमें मैंने आपको रीजनिंग के काफ़ी जो जो पार्ट हैं वो मैंने कवर करवाए हैं। और क्योंकि सेक्शन जो 1 है, सेक्शन 2 जो है वो जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश का है, तो जनरल अवेयरनेस भी 50 नंबर की आएगी। तो मैं साथ साथ जो भी अभी 7 दिन बचे हैं, हम जल्द से जल्द करंट अफेयर्स को भी हम कवर करेंगे। तो हम जल्दी से शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो आज का जो पहला हमारा करंट अफेयर है वो ये है कि लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा ने एनसीसी को महानिदेशक के तौर पे ज्वाइन किया है। 31 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक के तौर पे लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा ने अपना कार्यभार ग्रहण किया। राजीव चोपड़ा जो कि 1980 के मद्रास रेजिमेंट में कमीशन्ड ऑफिसर रह चुके हैं, और एनडीए और आईएमए से ये पास आउट हैं। नेशनल डिफेंस एकेडमी और इंडियन मिलिट्री एकेडमी दोनों के ये एल्यूमिनी रह चुके हैं। इन्होंने 31 जनवरी 2019 को अपना कार्यभार संभाला है एनसीसी का, जो कि नेशनल कैडेट कोर है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा युवा वर्दीधारी संगठन है। द एनसीसी इज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट यूनिफॉर्म्ड यूथ ऑर्गेनाइजेशन। और इसका जो मोटो होता है वो आपको याद रखना है, एकता और अनुशासन, यूनिटी एंड डिसिप्लिन। एनसीसी के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं कि 1948 में 16 अप्रैल 1948 में इसका गठन किया गया था। और इसका जो गठन था वो 1917 में, जब हमारे ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उस टाइम, एक एक्ट बनाया गया था जिसे इंडियन डिफेंस एक्ट कहा जाता है, भारतीय रक्षण एक्ट 1917। उसके अंतर्गत एनसीसी का गठन भारत में किया गया था। ठीक है। और इसका जो उद्देश्य था वो सेना की कमी को पूरा करना था, यानी कि जो सेना में जो मेन रेगुलर आर्मी है उसमें जो कमी आ जाती है उसको पूरा करना एनसीसी का उद्देश्य था। बाद में इसका नाम एनसीसी पड़ गया था, पर उस समय 1917 में जब ये एक्ट लगाया गया था तब इसे यूटीसी कहा जाता था, यानी कि विश्वविद्यालय प्रशिक्षण वाहिनी। ठीक है, सॉरी, विश्वविद्यालय वाहिनी, यानी कि इसे यूसी कहा जाता था, यूनिवर्सिटी कॉर्प्स कहा जाता था। बाद में इसको फिर 1920 में इसको यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग कॉर्प्स से रिप्लेस कर दिया गया था, जब प्रादेशिक सेना टेरिटोरियल आर्मी एक्ट लागू किया गया था 1920 में। तो इसको यूसी को, यानी यूनिवर्सिटी कॉर्प्स को, यूटीसी में कन्वर्ट कर दिया गया था। और बाद में जब 1948 में इसका गठन हुआ दोबारा आज़ाद भारत में, तो यूटीसी को एनसीसी से रिप्लेस किया गया था। मतलब अब जो यूटीसी था वो एनसीसी बन चुका था। ठीक है। और आपको एक और चीज़ बता दूं, 1942 में ब्रिटिश गवर्नमेंट में एक और यूटीसी से ही रिलेटेड, यूटीसी को ही आगे मॉडिफाई, हम कह सकते हैं मॉडिफाई किया गया, और उसे यूओटीसी बनाया गया था, यूनिवर्सिटी ऑफिसर्स ट्रेनिंग कॉर्प्स। ठीक है। तो इसमें ऑफिसर्स की जो ट्रेनिंग दी जाती थी, क्योंकि वो टेरिटोरियल आर्मी एक्ट लगने के बाद 1942 में यूओटीसी बनाया गया था, और फिर 1948 में एनसीसी को गठन किया गया था। तो ये यूओटीसी का ही एक उत्तराधिकारी माना जाता है। ओके, तो ये थोड़ा एनसीसी के बारे में मैंने आपको बताया। आगे हम चलते हैं अगले हमारे करंट अफेयर में कि आईएनएस घोसा को नेवल स्टेशन के रूप में स्थापित किया गया है। ठीक है। एडमिरल जो सुनील लांबा है हमारे, पीवीएसएम, परम विशिष्ट सेना मेडल, एवीएसएम, अति विशिष्ट सेना मेडल, एडीसी, एड कैंप्स, और चेयरमैन रह चुके हैं ये सीओएससी के
ये चेयरमैन रह चुके हैं। जो हमारा कमेटी ऑफ स्टाफ कमीशन है उसके ये चेयरमैन रह चुके हैं और नौसेना प्रमुख रहे थे ये। 31 मई 2019 को ये रिटायर हुए थे। उसके बाद एडमिरल करमबीर सिंह उनको नौसेना प्रमुख बनाया गया था। तो 24 जनवरी 2019 को इन्होंने अंडमान निकोबार स्थित नौसेना वायु स्टेशन INS शिवपुर की, जो कि शिवपुर अंडमान निकोबार में है, उसकी इन्होंने क्या की थी, शुरुआत की थी INS कोहसा के रूप में। जो INS शिवपुर था उसको INS कोहसा के रूप में इन्होंने शुरुआत की थी। ये नेवल स्टेशन आपको मैं बता दूं, जो INS शिवपुर था ये 2001 में इसको बनाया गया था फॉरवर्ड ऑपरेटिंग एयरबेस के रूप में, जिसका जो लक्ष्य था, जिसका उद्देश्य था वो अतिरिक्त निगरानी और सुरक्षा करना था। 2001 में से उत्तरी अंडमान में इसको बनाया गया था। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि 24 जनवरी 2019 को INS कोसा को नेवल स्टेशन के रूप में, नेवल एयर स्टेशन के रूप में स्टार्ट किया गया। तो एडमिरल करमबीर सिंह जो हैं उन्होंने नेवल स्टाफ को ज्वाइन किया, इंडियन नेवी को एज अ चीफ ज्वाइन किया है 31 मई 2019 को रिटायर होने के बाद सुनील लांबा के। ओके, तो ये भी आपको बात याद रखनी है क्योंकि सुनील लांबा 31 मई 2019 को रिटायर हो गए थे। उसके बाद एडमिरल करमबीर सिंह को गवर्नमेंट ने एज अ नेवल चीफ बनाया था, अपॉइंट किया था। आगे करंट अफेयर में आते हैं कि बहुत ही एक मशहूर साहित्यकार, इनका नाम कोई पता नहीं, बहुत ही रेयर है कि कोई ना जानता हो, क्योंकि ये बहुत ही मशहूर साहित्यकार है और उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी रचनाएं की हैं। तो इनका जो निधन है वो 19 फरवरी 2019 को हो गया था। ये डाइड है एट द एज ऑफ 93 की। वैसे वो कंप्लीट नहीं हुए थे क्योंकि वो 26 जुलाई उनका बर्थडे रहता था। 26 जुलाई को वो 93 के हो जाते, 92 साल के थे इस वक्त ये, और 19 फरवरी 2019 को इनका निधन हो गया था। इनको हम जानते हैं कि इन्होंने वाराणसी से PhD, जो काशी विश्वविद्यालय है वहाँ से उन्होंने PhD की थी, और ये बहुत बड़े साहित्यकार और आलोचक रह चुके हैं। साक्षात्कार इत्यादि इन्होंने ये विद्याओं में सर्जन किया था, ये भी आपको याद रखनी है। और आलोचना और साहित्यकार विद्या को इन्होंने नई ऊंचाई दी। इनकी मुख्य रचनाएं थोड़ी बहुत आपको याद रखनी पड़ेंगी। बकलम खुद, हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग, आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियाँ, छायावाद, पृथ्वीराज रासो की भाषा, इतिहास और आलोचना, कहानी नई कहानी, कविता के नए प्रतिमान, ये सब इनकी क्या थी, साक्षात्कार और रचनाएं थी। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं, एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बहुत ही, कि 9 फरवरी 2019 को लद्दाख को जम्मू और कश्मीर का तीसरा संभाग बना दिया गया है, 3rd डिवीज़न बना दिया गया है। जम्मू, ये कश्मीर से, हम जानते हैं इससे पहले कश्मीर से इसको जुड़ा हुआ था ये लद्दाख, पर अब इसको एक नया 3rd डिवीज़न, एक इंडिपेंडेंट डिवीज़न इसको बना दिया गया है। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही बड़ा ऐतिहासिक फैसला लिया गया है 9 फरवरी 2019 को। लद्दाख को कश्मीर संभाग से अलग कर एक नए संभाग का दर्जा प्रदान कर दिया गया। अब राज्य में 2 नहीं बल्कि 3 संभाग होंगे, जम्मू कश्मीर व लद्दाख संभाग। तीनों की मंडल स्तरीय प्रशासकीय इकाइयाँ होंगी, यानी तीनों की अलग अलग प्रशासकीय इकाइयाँ होंगी। लद्दाख संभाग डिवीज़न जो है वो लेह व कारगिल ज़िला होंगे इसके। ठीक है, इसके जो डिवीज़न है वो ज़िला जो होंगे वो क्या होंगे, लद्दाख के लेह और कारगिल होंगे। ओके, और जितनी भी इसकी, जो आपको बता दूं, लेह जो है वो इसका आधिकारिक केंद्र रहेगा। जितने भी राजस्व और प्रशासनिक गतिविधियां हैं उनका जो केंद्र रहेगा, उनका जो ऑफिशियल, आप कह सकते हैं ऑफिशियल केंद्र, ऑफिशियल सेंटर जो रहेगा वो लद्दाख रहेगा। ओके, सॉरी, वो लेह रहेगा। लेह को ऑफिशियल सेंटर माना गया है। ठीक है, इसका जो मुख्यालय है, ऑफिशियल मुख्यालय है, वो लेह को बनाया गया है। उसके बाद हम अगले बहुत इम्पोर्टेंट एक करंट अफेयर की तरफ जाते हैं कि जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है इज़राइल का, उसे भारत के एक मशहूर इतिहासकार, यानी कि इनका नाम डैन डेविड अवार्ड के लिए घोषित किया गया है। डैन डेविड अवार्ड इज़राइल का बहुत बड़ा अवार्ड है संजय सुब्रमण्यम को, क्योंकि एक भारत के बहुत बड़े इतिहासकार हैं संजय सुब्रमण्यम, उनको ये अवार्ड देने की सूचना 10 फरवरी 2019 को की गई थी। ठीक है,
अहम वैज्ञानिक प्रौद्योगिकी एवं मानवतावादी उपलब्धियां हासिल करने वालों को अंतर्राष्ट्रीय डैन डेविड पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। ये आपको याद रखना है। जो कि ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड साइंटिफिक वर्क जिनका होता है, उसको ये डैन डेविड ज्ञानपीठ पुरस्कार, इजराइल का सर्वोत्तम पुरस्कार है, ये दिया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं कि नॉर्थ मैसेडोनिया को 30वां नाटो का मेंबर बना दिया गया है, ठीक है, जो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, उसको नॉर्थ मैसेडोनिया, इसका नाम पहले मैसेडोनिया था, इसके बाद जब ये मेंबर बना नाटो का, उसको ये 30वां मेंबर बना दिया गया था। आपको पता है ये नॉर्थ अमेरिकन और एशियाई जो यूरोपियन कंट्रीज़ का ये ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें पहले 29 मेंबर्स हुआ करते थे। अब 30वां मेंबर नॉर्थ मैसेडोनिया को 6 फरवरी 2019 को बनाया गया। उसके बाद पहले इसको मैसेडोनिया कहा जाता था, अब इसके बाद इसको उत्तरी मैसेडोनिया, नया नाम नॉर्थ मैसेडोनिया दिया गया। और आपको बता दूँ, नाटो का जो उद्देश्य है वो आपको पता है, कम्युनिस्ट सोवियत यूनियन के ऑक्यूपेशन से एक दूसरे को सहयोग देना है, एक दूसरे की सहायता करना है। ये एक ट्रीटी है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ओके। तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं कि भारतीय वायुसेना के पहली महिला फ़्लाइट इंजीनियर हिमा जायसवाल बन गई हैं। इंडियन एयरफोर्स गेट्स इट्स फर्स्ट वीमेन फ़्लाइट इंजीनियर हिमा जायसवाल। 16 फरवरी 2019 को आपको याद रखना है। हिमा जायसवाल ने इंडियन एयरफोर्स को एज अ फ़्लाइट इंजीनियर ज्वाइन किया और ये पहली महिला फ़्लाइट इंजीनियर हैं। ये चंडीगढ़ से हैं और इन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की है। तो ये बहुत बड़ी गर्व की बात है हमारे लिए कि एक पहली महिला फ़्लाइट इंजीनियर इंडियन एयरफोर्स में आई हैं। इंडिया कैंसिल्ड पाकिस्तान से MFN स्टेटस। आप सब जानते हैं कि 14 फरवरी 2019 को एक बहुत ही बड़ा आत्मघाती हमला हमारे CRPF के जवानों पर हुआ था पुलवामा में, लेहपुरा गांव में, जो कि पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में आता है। वहां पर सुसाइड बॉम्बर जो कि जैश ए मोहम्मद, एक आतंकवादी समूह, एक शिद्दत पसंद आतंकवादी समूह का एक शख्स था, जिसने एक आत्मघाती हमला किया और उसमें हमारे 40 से ज़्यादा जवान CRPF के शहीद हो गए थे। तो उस आतंकवादी हमले के बाद 15 फरवरी 2019 को भारत ने पाकिस्तान का MFN स्टेटस वापस ले लिया, जिसे मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस कहते हैं। ये स्टेटस दो राष्ट्रों के बीच में एक संधि की तरह होता है, व्यापारिक संधि हम कह सकते हैं, कि जो अतिरिक्त शुल्क हैं, जो कि दो देश जो आपस में व्यापार करते हैं, उनको अतिरिक्त जो भी शुल्क होते हैं वो माफ़ कर दिए जाते हैं, उनसे कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं लिया जाता। तो ये एक व्यापारिक और बिना भेदभाव के MFN जो है, जो कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जो एक एग्रीमेंट है, उसके अकॉर्डिंग MFN में व्यापार में दोनों देशों में कोई तरह का भेदभाव नहीं होगा, ओके। तो मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस पाकिस्तान का कैंसिल कर दिया पुलवामा हमले के बाद। और पुलवामा में जो हमारे CRPF के जवान शहीद हुए, हम उनको नमन करते हैं, उनको तहे दिल से श्रद्धांजलि देते हैं। नेक्स्ट में आते हैं, अर्जेंटीना बिकम्स 72nd कंट्री टू साइन फ्रेमवर्क एग्रीमेंट ऑफ ISA, यानी कि इंटरनेशनल सोलर एग्रीमेंट है। 18 फरवरी 2019 को अर्जेंटीना इस गठबंधन में शामिल हो गया, 72वां राष्ट्र बन गया है, ओके। ध्यान रखना आपको, अर्जेंटीना 72nd कंट्री है इस फ्रेमवर्क के एग्रीमेंट में साइन करने वाला। आपको मैं बता दूं कि ये जो एग्रीमेंट है, ये जो सोलर सोर्स गठबंधन है, इसकी शुरुआत भारत ने ही की थी 30 नवंबर 2015 को पेरिस में, जो कि जब UN संयुक्त राष्ट्र वायु जल सम्मेलन हुआ था, उसके दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति ने इसकी शुरुआत की थी। ये एक प्रपोज़ल रखा था सभी के सामने सौर एग्रीमेंट का, ठीक है। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है, जिसकी शुरुआत भारत ने ही की, हम ये कह सकते हैं, उसमें 72nd कंट्री कौन बना है? अर्जेंटीना, 18 फरवरी 2019 को।
अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का लक्ष्य 2030 तक 1 ट्रिलियन यानी कि 1000 गीगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन है, जिस पर अनुमानतः $1 ट्रिलियन का खर्च आएगा। ये जो गठबंधन है, इसका ये उद्देश्य होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा कोई कंट्री इसमें शामिल होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा वो सौर एनर्जी का ज़्यादा यूज़ करेगा, जो कि हम जानते हैं नॉन कन्वेंशनल जो सोर्स होते हैं, गैर परंपरागत जो सोर्स होते हैं, उनका ज़्यादा यूज़ करना चाहिए हमारे ऊर्जा को बचाने के लिए। तो सौर ऊर्जा उसमें एक बहुत ही प्रमुख ऊर्जा है। तो ये जो ट्रीटी बनाई गई थी, ये जो एक गठबंधन बनाया गया था, उसमें सौर ऊर्जा का उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए, इस पर जोर दिया जाता है। और जो भी इस राष्ट्र इसमें शामिल होता है वो सौर ऊर्जा उत्पादन का अधिक से अधिक यूज़ को, अधिक से अधिक उपयोग को वो बढ़ावा देता है। तो आज यहीं हम इस सेशन को ख़त्म करते हैं। होप कि आपको ये सेशन बहुत पसंद आया होगा। आज करंट अफेयर का ये मेरा पहला सेशन था। कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा और आपको कौन कौन से टॉपिक्स और अच्छी तरह समझने आप मुझे बताइए। मैं उनके लिए आपके लिए उन टॉपिक्स का आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। तो प्लीज़ चैनल के साथ जुड़े रहिए। आगे और भी सेशंस आने वाले हैं, रीजनिंग के, मैथ्स के और करंट अफेयर्स के। मैं बहुत बड़ी एक सीरीज़ बनाने वाला हूँ, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, और लाइक बटन पर ज़रूर क्लिक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।